प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं। अगर आप अपनी खराब होती तबीयत की वजह मौसम को मान रहे हैं और आपको भी सर्दी, खांसी और बुखार है, तो आप में भी कोरोना के लक्षण हो सकते हैं। झारखंड में तीसरी लहर में सबसे अधिक संक्रमित 30 से 44 आयु वर्ग के लोग हुए हैं, जबकि दूसरे नंबर पर 15 से 29 वर्ष के युवा प्रभावित होने वालों में शामिल हैं। दोनों आयु वर्ग कामकाजी लोग या छात्रों की है, जो अक्सर किसी न किसी काम से बाहर निकलते हैं। झारखंड में 25 दिसंबर 2021 से 10 जनवरी 2022 के बीच 31,467 संक्रमित मिले हैं। इनमें 30 से 44 आयु वर्ग के 34.75% और 15 से 29 आयु वर्ग के 32.60% शामिल हैं। 30 से 44 आयु वर्ग के 10,935 संक्रमित हुए हैं, जबकि 15 से 29 आयु वर्ग के 10,260। राज्य में तीसरी लहर में अब तक कुल संक्रमितों में 4.72% बच्चे भी हैं। 0 से 14 वर्ष आयु वर्ग के इन बच्चों की संख्या 1,488 है, जो संक्रमित हुए हैं। तीसरी लहर में 45 से 59 आयु वर्ग के संक्रमितों की संख्या 4,670 है, जो कुल संक्रमितों का 20.56% है। हालांकि इस बार 60 साल से अधिक के लोग कम संक्रमित हुए हैं। इनकी संख्या 2,314 है, जो कुल संक्रमितों का 7.35% है। मौत का आंकड़ा बुजुर्गों के लिए चिंताजनक है। 25 दिसंबर से 10 जनवरी तक कुल 27 लोगों की मौत हुई है। इनमें से 21 बुजुर्ग हैं, जिनकी उम्र 60 या उससे ज़्यादा थी। झारखंड के साथ साथ कई राज्यों में भी इसी तरह का ट्रेंड देखा जा रहा है। तीसरी लहर में 18 से कम उम्र के बच्चों के लिए खतरनाक मानी जा रही थी, लेकिन खतरनाक 19 से 44 साल के युवाओं के लिए साबित हो रही है। बीते एक सप्ताह में 190 इसी उम्र के जवान लोग संक्रमण की चपेट में आए हैं। किसी भी उम्र समूह में यह सबसे ज़्यादा है। इसके बाद दूसरे नंबर पर 45 से 59 साल के अधेड़ कहे जाने वाले लोग हैं। ऐसे 78 लोग एक सप्ताह में कोरोना की चपेट में आए हैं। इसके बाद 18 साल से कम उम्र के बच्चों का नंबर आता है। कोविड की तीसरी लहर के पहले सप्ताह में इसकी टेढ़ी चाल या ट्रेंड साफ नजर आ रहा है। दूसरी लहर की तरह तीसरी लहर में भी युवा ही संक्रमण का शिकार हो रहे हैं। प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।